इन्होंने यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से काम किया है, लोगों को निकाला है, इनके जानवरों को निकाला है, उनकी अजनास को निकाला है, उनके सामान को निकाला है। वो जो जिनकी फसलें तबाह हुई थी उनके लिए भी जो ना कुछ किया था, और जिनके घर तबाह हुए थे उनको घर बना के दिए थे। तो आज हम ये रेस्क्यू के साथ मिलके ये दौरा करने जा रहे हैं जो आबादियाँ मुतासर हुई हैं। नाज़रीन, टीम वॉइस ऑफ पंजाब के साथ मैं हूं हाफिज़ खालिद और आज वॉइस ऑफ पंजाब की टीम मौजूद है डिस्ट्रिक्ट पाकपतन के अंदर। डिस्ट्रिक्ट पाकपतन का जो करीबी इलाका है वो काफ़ी सारा ज़ेरे आब आ चुका है। इस वक्त रेस्क्यू 1112 की जो टीमें हैं वो 24/7 यहाँ पे स्टैंड बाय हैं, काम कर रही हैं। 1000 से ज़ायद अफराद को यहाँ से रेस्क्यू कर लिया गया है। मज़ीद जो है ना इनका वर्क जारी है। माशाल्लाह, अल्लाह इनको हिम्मत दे। पाकिस्तान का वो अदारा है जो हर जगह जो है ना वो खिदमत इंसानियत के लिए पाकिस्तानियों के साथ खड़ा है। अल खिदमत फाउंडेशन की बात करें तो अल खिदमत फाउंडेशन का भी जो है ना वो यहाँ पे अमला आया हुआ है, वो भी अपनी खिदमत सार अंजाम दे रहा है। इस वक्त अल खिदमत फाउंडेशन के जो कारकुन हैं पाकपतन से, मोहतरम जनाब डॉक्टर साजिद मानेका साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अल खिदमत के हवाले से वो ब्रीफ़ करेंगे कि वो यहाँ पे मुताल्लिक़ दौरे के लिए आए हुए हैं, वो देखने आए हुए हैं कि इन लोगों को किन चीज़ों की ज़रूरत है और अल खिदमत इनके लिए क्या कर सकती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं? शुक्र अल्लाह का। बिल्कुल सर, बहुत शुक्रिया आपने टीम वॉइस ऑफ पंजाब को ज्वाइन किया। रेस्क्यू के रेफरेंस के साथ आज आप और मीडिया टीम जो है ना माशाल्लाह यहाँ पे दौरे के लिए आई हुई है और रेस्क्यू माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहा है। अल खिदमत के हवाले से आप यहाँ पे आए हैं तो क्या ब्रीफ़ करेंगे, यहाँ की सूरत हाल आप क्या देख रहे हैं? अल खिदमत के हवाले से जिस तरह आपको मालूम है कि पूरे पंजाब में जहाँ जहाँ ये सैलाब आया है तो अल खिदमत की टीमें वहाँ पे मौजूद हैं जहाँ पे जो है ना वो ज़्यादा ज़रूरत है। तो अभी हम अल खिदमत वस्ती पंजाब की जो है ना वो हिदायत के मुताबिक हम यहाँ पे विज़िट करने आए हैं आज कि जो लोग मुतासर हुए हैं, कितने लोगों के जो लोग हैं उनके घर तबाह हुए हैं, कितनी उनकी फसलें तबाह हुई हैं। जिस तरह कि आपने देखा कि पहले जो सैलाब आया था उसके बाद अल खिदमत फाउंडेशन ने वो जो जिनकी फसलें तबाह हुई थी उनके लिए भी जो ना कुछ किया था, और जिनके घर तबाह हुए थे उनको घर बना के दिए थे। तो आज हम ये रेस्क्यू के साथ मिलके ये दौरा करने जा रहे हैं जो आबादियाँ मुतासर हुई हैं। तो वहाँ हम जायज़ा लेंगे और उसके बाद हम ये रिपोर्ट देंगे और जो जो यहाँ ज़रूरत होगी इंशाअल्लाह अल खिदमत फाउंडेशन उनको मुहैया करेगी वो चीज़ें। रेस्क्यू के जो कारनामे माशाल्लाह यहाँ सारा अंजाम दिए जा रहे हैं, जो इनकी खिदमत है, उस हवाले से आप क्या ब्रीफ़ करेंगे अवाम को कि ये हमारे नौजवान जो हैं वो माशाल्लाह मुल्क कौम के साथ शाना बशाना खड़े हैं? पाकिस्तान में एक ही तो इदारा है रेस्क्यू का जो कि असल में आवाम की खिदमत कर रहा है, और मैं इनकी जो काविशें हैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। और यहाँ इलाके के लोगों से जब हमने बात की तो उन्होंने रेस्क्यू के हवाले से जो उन्होंने कहा कि उन्होंने हमें घरों से निकाला है और हर मुश्किल घड़ी में ये हमारे साथ रहे हैं। तो मैं रेस्क्यू का जो इदारा है, जो नौजवान है, उनकी जो खिदमत हैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। जी नाज़रीन, टीम वॉइस ऑफ पंजाब आपको जो मुतासरा इलाके हैं उनका विज़िट करवाएगी रेस्क्यू के हवाले से। इनका बहुत शुक्रिया, उन्होंने हमें टाइम दिया और ये अपने जो यहाँ पे खिदमात हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं। टीम वॉइस ऑफ पंजाब अभी कुछ देर के बाद आपको जो मुतासरा इलाके हैं, यहाँ की जो बस्तियाँ हैं जो ज़ेरे आब आ चुकी हैं, जिनको रेस्क्यू वालों ने जो है ना माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। इनके जानवर, इनकी खुराक और इनका बहुत सा कीमती सामान जो है उनको महफूज मकामात तक पहुँचा दिया गया है। अभी थोड़ी देर के बाद जो है ना टीम वॉइस ऑफ पंजाब उनका भी दौरा कराएगी। जुड़े रहिए वॉइस ऑफ पंजाब के साथ। जी नाज़रीन, टीम वॉइस ऑफ पंजाब इस वक्त मौजूद है पाकपतन का एक नुहाई इलाका तारू मल्ले का। यहाँ पे सैलाबी रैला जो है वो सतलुज की तरफ से काफ़ी आ चुका है, काफ़ी इलाका ज़ेरे आब आया हुआ है। इस वक्त हम आपको विज़िट करवा रहे हैं यहाँ पे जो मौजूदा सूरत हाल है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि रेस्क्यू 1122 ने जो है ना वो काफ़ी इलाका कवर कर लिया है
कोई ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है। इस वक्त हमारे साथ जो है ना वो गुलाम रसूल पाकिस्तानी साहब मौजूद हैं, उनसे भी जानते हैं कि इस वक्त जो यहाँ की मौजूदा सूरत हाल है वो ये क्या देख रहे हैं और रेस्क्यू के हवाले से यहाँ पे खिदमात सर अंजाम दी जा रही हैं, इनका क्या मौक़िफ़ है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर बहुत शुक्रिया आपने टीम वॉइस ऑफ पंजाब को ज्वाइन किया। आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। ये जो पाकपतन का नोहाई इलाका ज़ेरे आब आया है सतलुज के पानी से, तो रेस्क्यू की टीमें यहाँ पे माशाल्लाह काफ़ी अच्छा काम कर रही हैं, काफ़ी लोगों को रेस्क्यू किया गया जा चुका है। क्या ब्रीफ करेंगे हमारी आवाम को यहाँ की सूरत हाल के मुताबिक? जी सबसे पहले तो मैं आपकी टीम का शुक्रगुज़ार हूँ जो यहाँ के मसाइल को उजागर करने के हवाले से आज यहाँ पर सफ़र कर रहे हैं। उसके बाद 1122 की अगर बात की जाए तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर एक बेहतरीन अदारा है जो हर मुश्किल की घड़ी में जो लोग होते हैं, जो मुतासरा लोग होते हैं, उनके दरमियान में पहुँच जाते हैं। तो इन्होंने यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से काम किया है, लोगों को निकाला है, इनके जानवरों को निकाला है, उनकी अजनास को निकाला है, उनके सामान को निकाला है। इस एरिया में इस वक्त तक इनका ऑपरेशन तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। तो अगर मैं बात करूँ पाकपतन के इस इलाके की तरफ, तो ये हमारा इलाका जो है ये पसमानदा तरीन इलाका है। ना यहाँ पर कोई फैक्ट्री है, ना कारखाना है, लोगों का जो दारोमदार है वो अपनी ज़मीनों के ऊपर है। तो यहाँ पर जितनी ज़मीनें थी उनकी सारी फसलें जो हैं वो तबाह हो चुकी हैं और इस टाइम तक ये कंट्रोल में है। लेकिन अल्लाह ना करे थोड़ा सा पानी और आता है तो मैं ये समझता हूँ कि पाकपतन का एक बड़ा इलाका है जो वो डूब जाएगा। और उस वक्त हमें मैं पूरे पाकिस्तान के लोगों से ये अपील करता हूँ कि फ़ौरी तौर पर हमारी मदद को आना होगा। जिस तरीके से राजनपुर और फाजलपुर और मुख्तलिफ़ इलाकों में तोसा के अंदर हमारे लोग बढ़ चढ़ कर खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं, इसी तरह अगर अल्लाह ना करे और पानी आता है तो ये पूरा एरिया डूब जाएगा। एक बड़ी तादाद जो हमारे लोगों की है, देहातों की है, वो मुतासर हो जाएगी। तो फिर फ़ौरी तौर पर पूरे पाकिस्तान के लोगों को हमारी मदद के लिए आना होगा। गुलाम रसूल भाई, अभी तक यहाँ पे माशाल्लाह कोई जानी नुकसान की इतला नहीं है। आप यहाँ के रहायशी हैं, आप क्या बताएंगे, यहाँ पे कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ? जी इस वक्त तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत ख़ास फजल है, सिवाय एक बंदा जो बेचारा अल्लाह को प्यारा हो गया, इसके अलावा और हमें कोई चीज़ इस तरह का नाखुशगवार वाक़या सुनने को नहीं मिला है।